बेगम खान। आज मैं आपको बताऊंगी कि स्लाइम कैसे बनाते हैं। पहले मैं अपने लिए और अपने भाई के लिए स्लाइम बनाती थी, तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी ताकि आप अपने लिए, अपने बहन भाई के लिए और अपने फ्रेंड्स के लिए इजीली घर पे स्लाइम बना सके। चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट मैंने लिया है कारपेंटरी व्हाइट ग्लू। इसके बाद हम लेंगे शेविंग फोम, इसको थोड़ा शेक करेंगे हम और डाल थोड़ा मिक्स करेंगे हम। फ्रेंड्स, आज मैं आप जो ना व्हाइट स्लाइम बना रही हूँ। इसके बाद मैं कलरफुल भी आपको बताऊंगी। तो चलिए अपना आगे लेते हैं। इसको थोड़ा हम शेक करेंगे। और फ्रेंड्स, एक और बात, ये एक्टिवेटर मैंने पहले से बना के रखा था ताकि जब हम स्लाइम बनाए हमको इतनी मुश्किल नहीं हो। ये एक्टिवेटर मैंने 2 स्पून बोरे पाउडर कर लिया है। तो चलो एक्टिवेटर में डालते हैं। थोड़ा सा हम डालेंगे एक्टिवेटर अपने, बस इतना। अब मिक्स कर लेंगे अच्छे से। फ्रेंड्स, जब हमारा ग्लू और शेविंग फोम ऐसे होगा ना, तो मतलब स्लाइम हमारी बन रही है। पहले हम अच्छे से उसको मिक्स करेंगे, फिर हम अपना हाथों से करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अभी भी थोड़ा सा पानी हो रहा है, थोड़ा और एक्टिवेटर हम डालेंगे अपना। देखिए फ्रेंड्स, बन गई है ना हमारी स्लाइम अच्छे से। थोड़ा हार्ड हो रहा है, इसको मिक्स करना। फ्रेंड्स, इसको भी मैं थोड़ा मिक्स करूंगी। और फ्रेंड्स, जब ये बहुत हार्ड हो जो है ना, इससे थोड़ा अपना हाथ गंदे करने, क्योंकि खेलेंगे तो हाथ तो गंदे ही होंगे। तो देखिए हमारी स्लाइम अभी बन रही है। तो जो है ना, हम हाथ से करेंगे। पहले चम्मच से जो स्लाइम है स्पून में, उसको मटाएंगे। देखो फ्रेंड्स, मेरे हाथ अभी से ही गंदे हो गए। कोई बात नहीं, धुल जाएगा। बस थोड़ा वाटर में थोड़ा अपने हाथ को रिंस करना है और बस हो जाएगा। फ्रेंड्स, अभी तो हमारी स्लाइम बन गई है। अब हम थोड़ा इसको हाथ से थोड़ा नीट करेंगे डो की तरह। फिर हम एक कंटेनर में जो ना इसको रख देंगे ताकि स्लाइम जो है ना सूखे ना। तो उसको भी हम थोड़ा मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, अब जो है थोड़ी सी और स्टिकी हो, पर जब तक हम मिक्स करेंगे तो ये सही हो जाएगी। फ्रेंड्स, पोक करने में इतना मज़ा आ रहा है बस। और फ्रेंड्स, मैंने वाइट स्लाइम बनाई है क्योंकि जो है ना, वाइट स्लाइम में बहुत अच्छी लगती है मुझे वाइट स्लाइम। कलरफुल स्लाइम मैं कभी ना कभी बना लेती हूँ, पर इतनी कलरफुल स्लाइम नहीं बनाती। ज़्यादा तो मैं वाइट बनाती हूँ। मैं इसको हम जो बॉल की जो साइड है इसको हम साफ करेंगे। फ्रेंड्स, अभी हमारी स्लाइम बन गई है। उसको मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इतनी स्ट्रेची और मजा आ रहा है ना फ्रेंड्स। बस इतनी सॉफ्ट है हमारी स्लाइम, बहुत मजा आ रहा है फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, एक चीज देखना, देखा, इसको ऐसे पोक करो, सही से करना। देखो फ्रेंड्स, इतनी अच्छी आवाज आ रही है। बहुत पसंद है उनको, मुझे और बेगम को स्लाइम फ्रेंड्स। बहुत बिल्कुल प्लेडो की तरह होती है, अच्छी सी सॉफ्ट की तरह। तो जो है ना, अब फ्रेंड्स, ये चीज़ इम्पोर्टेंट है स्लाइम के बारे में। आपने इसको जो है ना एक सेफ कंटेनर में रखना है ताकि जब भी आप अपने स्लाइम से खेले ना, वो कंटेनर से निकाले आपकी स्लाइम खराब ना हो। तो जो है ना,
ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को क्लिक करना। ओके फ्रेंड्स, बाय।